आइए इस वीडियो में 4 फैक्ट के बारे में जानते हैं। फैक्ट नंबर 1, आपको ज्ञात नहीं होगा कि अंतरिक्ष में किसी भी तरह की आवाज मौजूद नहीं है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है सूर्य की प्रकाश की गति कितनी है? सूर्य की प्रकाश को धरती पर पहुंचने में 8 मिनट का समय लगता है। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरी दुनिया में इतनी चींटियां मौजूद है कि उनका वजन धरती पर मौजूद इंसानों से ज्यादा है। फैक्ट नंबर 4, एक ऐसा पेड़ है जो दुनिया में सबसे ज्यादा पुराना है। उसका नाम है द ग्रेट बेसिन ब्रिस्टल कोल पाइन। यह करीब 5000 साल का है जो व्हाइट माउंटेन पर मौजूद है।